हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। आज हम अपनी बोट अवंते बार थम 200 वोट का डिटेल अनबॉक्सिंग करेंगे और जानेंगे कि हमारी बोट अवंते बार में हमें कैसी साउंड मिलती है। तो आइए, हमने जो है ना बिग बिलियन डे की सेल में परचेज़ किया है, तो ये हमने अप्रोक्स 6000 रुपीज़ की पड़ गई है। तो अब हम इसका डिटेल रिव्यू करेंगे कि हमें कैसी ये बोट थम बार मिलती है और इसका 200 वोट है, इसके कैसी वॉइस आएगी। और हमने 160 वोट की भी यूज़ कर रखी है बोट की अवंते, पर उसके मुकाबले क्या इसमें एक्चुअल में ही पावर ज़्यादा है या फिर बेस ज़्यादा है। तो हम उसको डिटेल रिव्यू करेंगे और अनबॉक्सिंग करेंगे। चलो करते हैं, लेट्स स्टार्ट। ये हमारा बॉक्स है, इसके अंदर एक और बॉक्स है। सोच रहे हम टेबल के ऊपर अनबॉक्सिंग करें, पर लगता नहीं काफ़ी भारी है, इसको नीचे अनबॉक्सिंग करना पड़ेगा फ्लोर पे। तो ये हमारी साउंड बार है बोट की, इसको ओपन कर लेते हैं। ठीक है, टेकिंग काफ़ी अच्छी करी हुई है, खोलने में बड़े प्रॉब्लम नहीं है। तो देख लेते हैं, उस साइड से खोलने से नहीं मिलेगा। बॉक्स हमारे साउंड बार है, बेस तो हमारी है सर, बार के लिए यहाँ से ओपन करना पड़ेगा। बहुत ही बेकार अनबॉक्सिंग कर रहे हैं ये। क्या है, थोड़ी रफ एंड टफ करना पड़ रहा है, इसलिए ये इसके अंदर हमें यूज़र मैनुअल मिलते हैं, 2 सेल मिलते हैं और एक पोर्ट का रिमोट। ये हमारी साउंड बार है। तरीके से रैप करी हुई है, इसकी टेपिंग खोलनी पड़ेगी यहाँ से। ये हमारे कुछ बार बोट का लोगो, ये बोट का लोगो है। ये यहाँ पे एलसीडी स्क्रीन है और ये हमारी वायर है। इसे मेन वायर है ये हमारी।
ये हमारी वायर है, इसके अंदर के साथ हमें मिलती है जो ये वायर और बूफर है वायर के कनेक्टिंग के लिए। वायर कनेक्टिंग वायर है ये, इससे हम बेस से बार को कनेक्ट कर सकते हैं। ये वायर का जो लेंथ है वो अप्रोक्स 10 फीट 5 फीट के आसपास है। ये शायद इसके अंदर प्लग इन होगी यहाँ पे कहीं पे। इसका ऑक्स आउट सब आउटपुट के लिए हमें यहाँ पे एक पिन दी हुई है, तो इसको यहाँ से कनेक्ट कर देते हैं वायर को। तो ये हमारी वायर जो है वो कनेक्ट हो चुकी है। ये कुछ ऑक्स और ऑप्टिकल के पोर्ट दिए हुए हैं, HDMI पोर्ट दिया हुआ है। हमें पावर AC 110-240 वोल्ट दी हुई है। ये हमारे 200 वोल्ट आउटपुट की साउंड बार है। ये इसकी सामने की ग्रिल कुछ देखने में ऐसी मुझे लगती है, तो देखते हैं हम इसको चला के ये कैसे इसका परफॉर्मेंस हमें देखने को मिलता है। ये हमारी ये रिमोट है, ये ऑक्स वायर भी इसके अंदर मिली हुई है। ये स्क्रू है हमारे पास इसको साउंड बार को लगाने के लिए, हैंग करने के लिए। वैसे इससे हमारी कंपनी 10 रुपये बचाना चाहती है। सेल प्रोवाइड करा दी है कंपनी ने, निप्पो कंपनी के सेल दिए हैं। ऐसे आजकल कोई छोटी चीज़ है कोई देता नहीं है, बाकी पर बोट कंपनी ने दिया है, बहुत अच्छी बात है। ओ माय गॉड, ये तो गिर गया, काफ़ी स्लिपरी है ये। पॉलीथीन की वजह से काफ़ी स्लिपरी हो गया था। ब्लूटूथ इनेबल हो चुका है, इसकी साउंड आउटपुट देख सकते हैं हम, चलाते हैं। तो हमने ये बार को ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लेते हैं। अब हम यूट्यूब पे सॉन्ग चला लेते हैं।
अच्छी बेस मेरे को इसमें देखने को मिली। ये 200 वोट का जो आउटपुट है तो का ये वर्थ है, क्योंकि हमारे पास एक इससे पहले अवंते बार 2000 भी है जो 160 वोट में है और उसकी बेस भी बड़ी लाजवाब है। इसी की वजह से हमने बोट को ही प्रेफरेंस दिया है। हमने दोबारा जो सेकंड साउंड बार मंगाई है वो बोट की थंब मंगाई है। वो हमारी जो बार है वो वायरलेस थी, ये हमने वायर्ड मंगाई है, क्योंकि वायर और वायरलेस में आपको देखने को मिलेगा कि इनके प्राइस डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा है। तो ये बिग बिलियन की सेल में हमने मंगाई है। तो क्या ये वर्थ इट है या नहीं है? हाँ, ये बिल्कुल एक्चुअली वर्थ इट है, क्योंकि हमने इस सेल के अंदर इसका जो प्राइस है काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप हो चुका था। ये 6000 के बार थी, उसके बाद आपको जो बैंक डिस्काउंट है वो उससे और भी आपको मिल सकता है। अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो हमारे हिसाब से ये बहुत ही अच्छी साउंड बार और इसकी बेस बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। हमें मेरा रिव्यू बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू बताऊं, बहुत ही मेरे को अच्छी ये साउंड बार लगी है। तो प्लीज़ आप भी अगर लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। और इसके अंदर सभी तरीके के पोर्ट अवेलेबल है, ब्लूटूथ, ऑक्स, सभी तरीके के HDMI पोर्ट दिए हुए हैं। साइड में हमारे पास यहाँ पे इसमें सभी तरीके के पोर्ट हैं और प्लस साउंड के लिए भी और पावर के बटन भी दिए और USB के लिए भी स्लॉट दिया हुआ है। और बेस की जो डिज़ाइन है वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और साउंड बार भी देखने में बहुत अच्छी लग रही है। तो इसलिए बेस आपने ट्राई करी है। ये हमने जो म्यूज़िक लगाया है स्लाइड है, ये नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक था, इसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा बेस थी, वो आपने पॉलिथीन लगा के हमने आपको बेस को टेस्ट कराया है। बहुत ही ज़्यादा अच्छी इसकी बेस देखने को मिली है। तो प्लीज़ आप भी इस साउंड बार को लेना चाहते हैं तो परचेज़ करना चाहते हैं तो परचेज़ कर सकते हैं। थैंक यू।